मतलब तक शहद वरना जहर हैं लोग। आजकल वजह बताकर नहीं, वजह बनाकर छोड़ा जाता है। छोड़ने वाले छोड़ जाते हैं, मकाम कोई भी हो। निभाने वाले निभा जाते हैं, हालात जैसे भी हों। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, दिल का अच्छा होने से बेहतर है ज़बान का अच्छा होना, क्योंकि लोगों का वास्ता सबसे पहले आपकी ज़बान से पड़ता है। दिल तक तो कुछ ही लोग पहुंचते हैं, मुस्कुराने से शुरू और रुलाने पे खत्म। ये एक जुल्म है जिसे लोग मोहब्बत कहते हैं। तमाशा देखने का मजा तब आता है जब माहौल अपने खिलाफ हो और अपने किसी और के साथ हो। दिल का जख्म कभी दिखाया नहीं जाता, गम का किस्सा कभी सुनाया नहीं जाता। तुम मेरे चेहरे को जी भर के देख लेना, क्योंकि